नमस्कार दर्शक बंधु मु लीजा आपण को स्वागत जनाऊँ मो चैनल को। यहाँ मोर फर्स्ट वीडियो एंड फर्स्ट रोस्टिंग वीडियो भी, तो प्लीज कीप सपोर्टिंग मी एंड अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। नहीं बर्षा हो ना तो टिके आवाज आसी पारे। सो आउ बाहागर सीजन तो सारी गलानी, लॉकडाउन भी कौन एंजॉय करते हैं, तो चलतु आज से फनी वेडिंग मोमेंट्स गुड़ा को एंजॉय करवा। Oh my God! Wow! के लाज मो गाल पूरा लाल लाल हो जाउछ। ये कौन होची? स्त्री बदल साड़ी को बड़ा एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। कौन जी टाणी काचू ना जानी सुन के कल ना, जानी गली साली आती घर वाली ना। जिते सब लोक चले पूरा फुल एंजॉय करछन्ते, ताली मारे की कौन हैला कौन नाइ किछि देखिबार नै, पूरा एंजॉय चलछि। आ से पिला को देखुला कौन करबा हे गला गोटे खुशी आ दुल्हन को देखुनो नो रिएक्शन, मतलब कौन हैला ओहो बरमा ताको पिन देलु कि अच्छा अच्छा ओके ओके मु हेतिले त पछ को देई गोटे गुंठा मारता निस्सा खाइबा छडी जाई थांदा। सरकारी चाकरी देखी बोधे झीवर बाहागर कर दौरान से झीवर आउ कौटी मन थिला आउ कौटी बाई था तुम गोटे सब भल कलनि है झीवर के मो उतर जाइए देखुन। तोर भी कौटी बाहर इच्छा तू भी जबरदस्ती बाग चुकी नहीं खाई दे टिके है मैं खाइबे जा मोर बाहार इच्छा थिला जबरदस्ती बाग करछंती न खाइबो नहीं जा मोर भी तते खयार नहीं तते बाहार इच्छा था मो मां कथार पड़ी तते भाउची बुझिलु धर्म सहिबनी रे। ओहो पिलाटा टिके तार फ्लेक्सिबिलिटी देखुला खसी गला कौन करिया कहला भूल हो गला। भूल कार हुएनि भूल तो समस्त हुए। हाँ यहाँ अलग कथा कि समस्त समय टे पकड़ बनी जाए आउ गोड़ हाथ भांगार टे संभावना थाए आ बाकी सब ठीक अच्छे मनीष मात्र के तो भूल भूल हबनी ना निहाती हम। अब ए कौन होची एक प्रकार सम भाई क्या हो क्या रहा है समझ नहीं आ रहा। क्या भी भावुत कि कोड़ी आसकी फसी गली यार। एमती तो समस्त सामने कर सब ठीक अच्छे बट मन में भावुव खाली रिसेप्शन टा सरी जाऊ जे तो गोड़ दीटा को न भांगी ना ताले तू मध्य नुहे कि मु तो भाउज नुहे। बड़ा हरामी हो बेटा। मार आहरी जोर से मार एमती मार जमी तो पिछवाड़ा ही रही तो कोल रे बसिया मार आहरी मार मार सर मार नहीं ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार मजाक हो रहा है। नहीं ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं, मेरी बात हम यहाँ पे क्या करने यही नहीं अभी और सुनिए। छोड़ेंगे न हम तेरा साथ उठा ले रे देवा उठा ले रे बाबा। कंट्रोल कंट्रोल उदय। नो वर्ड्स नेक्स्ट प्लीज। मगर क्यों आज शौक लगा है शौक।
नजर न लगे किसी की, एकदम परफेक्ट जोड़ी। आपको एक और रब ने मिलाई जोड़ी। मेरे को भी ऐसा पति चाहिए। तो चलो आज वीडियो को ये खत्म करवा। और जदि आपण मो वीडियो को भल लगे ताहले कमेंट करेंगे ताकि मु आहरी भल भल वीडियोस बनाए। और लाइक सब्सक्राइब करने भी जमा भूलें। और बेल आइकन को भी टिके प्रेस कर दिंतु। नहीं तो एंड तक देखा धन्यवाद। टाटा।